मैंने जहर से नहीं, जहरीले लोगों से लड़कर जीना सीखा है। अब कोई डस भी ले तो फर्क नहीं पड़ता। आंटी मैं 2 लाइन बोलूंगा, अच्छे से सुनना। ये सब वीडियो में अच्छा लगता है। जहर और जहरीली, जब सांप डसता है तब जहर सड़ता है, और जहरीली इंसान जब डसता है ना, तब स्वर्ग दिखता है। तब कुछ नहीं याद आता है। ये सब वीडियो में अच्छा लगता है।